बोल रहे? तुम गाड़ी चलाइए? तुमको आता है चलाना? ये रात में गाइस पूरा पटाखा छोड़िए दिवाली के दिन, छोड़िए ना। तो गाइस वेलकम टू माय ब्लॉग। तो कैसे आप लोग स्वागत है मेरे न्यू ब्लॉग में। तो आज हम लोग ज़्यादा से बस राइड करने वाले हैं। तो दीपावली का कल ही था, तो आज सेकेंड डे है उसका। तो आज शाम में मेला घूमने जाऊँगा ऐसा। तो अभी तो फिलहाल राइड पे जा रहा हूँ और मेला घूमने से जाऊँगा भाई। तो गाइस अभी जो वॉइस रिकॉर्ड हो रहा है डायरेक्ट कैमरा से है, ठीक है। और इसमें कोई भी अभी एक्सटर्नल माइक मैंने लगाया नहीं है। तो वॉइस कैसा आ रहा है ये बताओ गाइस। और अभी चलो गाइस चलते हैं। और यहीं पर रहने देते हैप्पी काली पूजा। चलो बम फोड़ते हैं। करण भैया यहाँ पे हियर। अरे बहुत आवाज करता है फोड़िए ना। देखिए गाइस यहीं पे बम फोड़ रहे हैं। हो अरे भाई साहब बहुत हैवी आवाज। इसके नीचे ना कुछ रखिए ना, मैंने डिब्बा ढक्कनी, तब मजा आएगा। आवाज करता है पूरा। लगा लगा लग गया। अरे दू को दिया था। तो गाइस अब हम लोग जा रहे हैं। पटाखा वो छोड़ लिए, मैं आपको वीडियो में दिखाऊंगा। तो चलते हैं भाई हम लोग, चले। बाय बाय, गुड नाइट। मेला चलेंगे ना गाइस। गाइस ये देखिए कहाँ पे खड़े हम लोग, बाबू वीर कुंवर सिंह चौक। यहाँ पे ट्रैफिक में खड़े हैं, देख लो। और बगल से सबसे देख रहा है, रिएक्शन देखना है। लगता है इधर मुझे बहुत ज़्यादा भीड़ होगा शायद।
आ जाए गाइस, ये मेरा घर रहा। तो गाइस देखो ये देखो नज़ारा देखो। इस ब्लॉग को गाइस यहीं पे एंड करते हैं और मिलते हैं आपसे अगले ब्लॉग में। तो तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर गाइस।